हेलो गाइज, आप लोग कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। तो सुरजीत साइकिल मॉडिफाई चैनल पर आप सभी को स्वागत है। मैं आज एक नया वीडियो लेके आया कि बाईसाइकिल की डिस्क ब्रेक की आवाज़ को कैसे बंद करें। तो चलिए दोस्तों, हमारा वीडियो शुरू करते हैं। तो देखते हैं कैसे इसका आवाज़। इस डिस्क पैड को खोलने के लिए हमें पहला एक 5 नंबर की एलें की चाहिए। तो हमने एक 5 नंबर की एलें की ले लिया। सो गाइस देख लीजिए, ये 5 नंबर का एलें की है। ये एलें की से हम दो बोल्ट है फ्रेम का साथ लगा हुआ रहता है, उसको हम खोलते हैं। तो एक एक करके दोनों नट को हमने खोल रहा हूँ। तो खोल लिया। खोलने का बाद हमें ब्रेक तार लगा हुआ उसको भी हम खोल के हटा देंगे। तो उसको खोल के हटाया। हटाने के बाद हमारा डिश मशीन बाहर आ गया। तो दोस्तों देख लीजिए, ये डिश मशीन ब्रेक मारने से चींची करके आवाज़ करते हैं। तो दोस्तों हमें वो चींची आवाज़ को बिल्कुल बंद कर देंगे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसको कैसे आवाज़ को बंद करते हैं। पहले है नीचे वाला हिस्से को हमको 5 नंबर एलें की से ही खोल लेना चाहिए। तो हमने एक एक करके इसका भी बोल्ट को खोल लिया। इसमें दो बोल्ट रहता है, उसको भी हमने खोल लिया। खोलने का बाद देख लीजिए हमारा डिस्क पैड बाहर निकल के आ गया। इसका अंदर एक पिन भी रहता है, वो पिन ब्रेक पैड को दोनों तरह ठेल के रखते हैं। तो देख लीजिए इसमें काला काला सा कार्बन आ गया। एक कार्बन को हमें हटाना है। तो इसीलिए हमें थोड़ा रेती वाला पेपर को ले लेंगे। तो रेती वाला पेपर से इसको सीधा पकड़ के घिसना है। ज़्यादा घिसने का नहीं, ज़्यादा घिसेंगे तो ब्रेक पैड बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए आराम से इसको घिसना है। तो घिसेंगे ऐसा ही जो काला सा कार्बन वाला दाग बिल्कुल हटा देंगे। तो देख लीजिए हट गया। थोड़ा रह गया, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम कपड़े से थोड़ा इसको अच्छे तरह सफाई कर लेंगे। तो सफाई करने का बाद हमें मशीन को भी थोड़ा सफाई कर लेंगे। तो मशीन सफाई कैसे करेंगे, उसमें थोड़ा मिट्टी का तेल देके उसको सफाई करेंगे। मिट्टी का तेल इसीलिए देंगे दोस्तों कि इसमें डिश पैड घिस घिस के कार्बन अंदर घुस जाते हैं। वो कार्बन को हमें बिल्कुल मिट्टी का तेल से वो परिष्कार होके निकल जाएगा। इसीलिए देख लीजिए कैसे इसको मिट्टी का तेल देके सफाई कर रहा हूँ। सो गाइज आप भी घर में बैठ के अपनी बाईसाइकिल की डिश पैड की साउंड को बिल्कुल रिमूव कर सकते हो। हमारे इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको करके दिखाएंगे। तो आप वीडियो को स्किप मत करना, ध्यान से देखना और शुरू से एंड तक ज़रूर देखना। अब हम एक थोड़ा बाइक वाला ऑयल है, इंजन ऑयल, वो इसमें थोड़ा डाल देंगे। ये ऑयल से इसका मशीन का अंदर जो बॉल है, गोली है, वो अच्छे तरह खेलेगा और एक काम बहुत अच्छे से करेगा। ज़्यादा मिट्टी का तेल गिर गया तो हमने थोड़ा उसको कपड़े से सफाई कर लिया। तो क्योंकि ये तेल डिश पैड के अंदर गिर जाएगा तो ब्रेक नहीं पकड़ेगा, वो स्लिप हो जाएगा। आप इसको सफाई कर लिया। सफाई करने का बाद हमें एक एक करके डिश पैड को अब फिर से इसमें अच्छे तरह लगाना है। तो पहला देख लीजिए कैसे डिश पैड रहता है, बिल्कुल ऐसे ही आपको बैठाना है। पहला नीचे एक डिश पैड को रखना है। रखने के बाद बीच में इसका पिन को रखना है। पिन को रख के दूसरा वाला डिश पैड उसका ऊपर बैठा देना। बिल्कुल आराम से देख लीजिए कैसे डिश पैड रहता है। बिल्कुल ऐसे ही आपको लगाना है। लगा के
आराम से थोड़ा पकड़ के पिन को बीच में रख के दोनों साइड से उंगली से अच्छी तरह प्रेस करके रखना है। रखने का बाद देख लीजिए कैसे पिन रहता है, वो होल्ड का अंदर पिन घुस जाएंगे। तो आराम से थोड़ा प्रेस करके रखना है दोनों उंगली से। अब एक एक करके दोस्तों बोल्ट को उसमें फंसाना है। फंसा के सिर्फ इसमें एक 5 नंबर की एलिंग की लगते हैं, इसमें ही सारे बोल्ट खुल जाते हैं कि आठ भी जाते हैं। देख लीजिए कैसे हमने उसको कस रहा हूँ। तो एक एक करके दोनों बोल्ट को हमने अच्छी तरह कस रहा हूँ। कसने का बाद देख लीजिए दोस्तों हमारा ब्रेक शू बिल्कुल अच्छी तरह फिटिंग में आ गया। अब हम इसको थोड़ा बहुत ज़्यादा पकड़ के कस देंगे, क्योंकि ये बोल्ट खोलेगा तो डिस्पैच इधर उधर हो जाएगा, डिस्पैच टूट जाएगा। इसीलिए अच्छी तरह इसको कस दिया। कसने का बाद देख लीजिए हम चेक करके देखते हैं, बिल्कुल अच्छी तरह ये काम कर रहा है। देख लीजिए बिल्कुल अच्छी तरह इधर उधर टेढ़ा भी नहीं है, बिल्कुल आसान है ये। अब घर में बैठ के हमारा वीडियो देख के आप भी ऐसे आवाज़ को रिमूव कर सकते हो। कोई मैकेनिक का पास जाने का कोई ज़रूरत नहीं है। अब डिश प्लेट में थोड़ा कार्बन रहता है, वो भी हमें रिमूव करना है। तो इसमें भी कपड़े में थोड़ा मिट्टी का तेल ले लिया। लेने का बाद डिश प्लेट को हमने थोड़ा घिस रहा हूँ मिट्टी का तेल से और कपड़ा से। देख लीजिए इसमें भी बहुत कार्बन आ जाता है, क्योंकि ये जब चलते हैं ये तो गर्म हो जाता है। गर्म में डिस्पेट जब इसमें घिसता है तो इसमें भी कार्बन आ जाते हैं। तो देख लीजिए गाइस कितना काला काला सा कार्बन आ गया, पूरा सफ़ेद कपड़ा बिल्कुल काला हो गया। ऐसे 2-3 बार हमें उसको सफाई करना है। एक बार में वो कार्बन पूरा रिमूव नहीं होगा, ये 2 से 3 बार इसको कपड़ा से सफाई करना है। देख लीजिए तो थोड़ा उंगली दबा के इसको घिसना है कपड़ा से, और इधर उधर घिसने का कोई ज़रूरत नहीं। जिसमें थोड़ा ब्रेक शू लगते हैं उसको ही सिर्फ घिसना है। तो देख लीजिए ये बिल्कुल एकदम चमक रहा है, बिल्कुल सफाई हो गया। अब हमें ब्रेक मशीन को लगाना है। तो जैसे जैसे हमने खोल लिया वैसे ही फिर फिट कर देंगे। तो इसमें 2 एलन की बोल्ट है 5 नंबर वाला, वो लगा के बिल्कुल जैसा जैसा लगा हुआ था ऐसा ऐसा ही आप लगा देना। तो देख लीजिए कैसे लगा रहा हूँ। वो ब्रेक का तार वाला बोल्ट को नीचे का तरह रख के दोनों बोल्ट को आपको कसना है। तो एक एक करके देख लीजिए दोनों बोल्ट को हमने लगा लिया। लगाने के बाद हमने एलेंकी से थोड़ा अच्छा पकड़ के कस रहा हूँ। देख लीजिए बहुत अच्छे से हमने कस दिया। कसने के बाद अब हमें ब्रेक तार को उसमें लगाना है। ब्रेक तार भी लगा रहा हूँ, देख लीजिए कैसे लगा रहा है। ब्रेक तार का नीचे वाला हिस्से में एलेंकी का नीचे वाला हिस्से में एक वाशर रहता है, वो वाशर के अंदर से हमारी तार को घुसा देना। घुसाने के बाद थोड़ा उंगली से पकड़ के उसको अच्छी तरह कस देना है। कसने का बाद इतना ज़्यादा कसने का कोई ज़रूरत नहीं, ज़्यादा कसने जाओगे तो मशीन हमारा टूट जाएगा, क्योंकि वो एल्युमिनियम वाला मशीन है। तो वो ज़्यादा कसेंगे तो वो नट जहीं पे रहता है वो बिल्कुल टूट जाएगा। देख लीजिए हमारा मशीन बिल्कुल अच्छी तरह काम कर रहा है। तो दोस्तों हमारा इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना, क्योंकि हमने ऐसा भी बहुत
अच्छे अच्छे वीडियो आपको देते रहेंगे। कोई भी दिक्कत हो समझ में तो कमेंट कर देना, मैं समझा दूंगा। तो दोस्तों हमारा वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।